Hi guys, hope all of you are doing great. And today's session, we are going to do NCERT solution of the chapter, Why Do We Fall Ill? And in that, we are going to do question number, 4 and 5 of the page number, 186. We'll do 186 ka question number 4 and 5. And guys, this is the fifth episode. That means already there have been 1, 2, 3 and 4 episodes. So you can go and watch them, in which I have solved all the questions of the NCERT. Along with that, guys, I have taught this chapter in great detail. This chapter has been taught in great detail. You can go and watch that also. They're going to be amazing. Yes, and not only that, guys, cell, tissue, jitne bhi chapter aapke exam mein aa rahe hain, sara maine padha rakha hai. And guys, yes, but if you want special attention from us, aur aap mere se specially padhna chahte ho, to guys, you can join Vedantu ka pro subscription. It is a paid course and you can get discount of 20% on this by using this code AR Pro. Okay, very good. So moving forward, let's read your comments, guys, once. So here, he is the best. Thank you for helping so much. Thank you, beta Amrit Preet. Oh my God, Amrit, you have Amrit in mind. Yes, badiya nahi, bahut badiya nahi. Kya bolu? Wow, wow, Beat Gaming. Thank you, beta bachche. Aage chalte hain. So question hai, sawal aata hai. What is immunization? Immunization kya hai? What is immunization? Beta, immunization kya hota hai? हम लोग आपकी बॉडी में एक वीक पैथोजन को इंट्रोड्यूस करते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, आपके WBC एक्टिवेट हो जाते हैं. कहते हैं वाह, अब हम कोई घर में घुस आया, तो वो सब फिर एक्टिवेट हो जाते हैं, है ना, और आपकी बॉडी में इम्यूनिटी बढ़ जाती है. फिर जब एक्चुअल अटैक होता है, तब क्या होता है, आपकी बॉडी रेडी हो जाती है और उसको फाइट करती है. मतलब इट्स लाइक अलार्म बज जाता है और बताता है कि अभी कोई डिजीज असली में आएगा तो उसकी पिटाई हो जाती है. समझ पा रहे हो? तो लेट अस अंडरस्टैंड इट मोर. Yes, guys. Introduction of a mild, एक mild type के infection को हम अंदर डालते हैं. Mild मतलब जैसे कि कोरोना की वैक्सीन में क्या है, कोरोना को हमने वीक करके आपकी बॉडी में डाला है, ताकि जो आपकी WBC है, वीक कोरोना को तो हरा देंगे. जब ये वीक कोरोना को हरा देंगे तो इनको समझ आ जाएगा टैक्टिक्स क्या होती है कोरोना की. समझ पा, मतलब आपको कोई दुश्मन है, ठीक है, आपका दुश्मन है, अब पहली बार आपको उसकी टैक्टिक्स समझ नहीं आएगी, ठीक है, बट आपके दुश्मन को मैंने वीक करके आपके पास भेजा है, तो आपके घर को उससे मार पीट के उसको आप उसकी सारी की सारी टैक्टिक्स जान लोगे. फिर एक्चुअल में जब उसके असली फैमिली वाले आएंगे, तब यू विल बी रेडी बिकॉज यू नो ऑल द टैक्टिक्स ऑफ देयर फैमिली, तो यू कैन विन. लाइकवाइज व्हाट वी डू इन वैक्सीनेशन, वी इंट्रोड्यूस अ वीक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिसकी वजह से आवर WBC गेट टू नो द टैक्टिक्स ऑफ दिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड इट्स फैमिली, एंड दे प्रिपेयर इन एडवांस, दे मेक एंटीबॉडीज, दे स्टे रेडी, एंड व्हेन द एक्चुअल अटैक इज देयर, दे कैन इजिली विन. Okay, exactly. It's killed mild infection or killed microbes are introduced into the body by other means. This activates the immune system. We get the immune system ko activate karta hai, hai na? And it is called as immunization. This process is called as immunization. Yes, did you guys understand this part? Yes, guys. Yes. Very good. Let's move forward. What are the immunization programs available in the nearest health center of your locality? Which are the diseases that are major health problem in your society? Guys, this is a subjective question. आप कुछ भी लिख सकते हो. एक मॉडल आंसर है, मैं वो बता देता हूँ. ठीक है? There's one model type of answer which you can write. है ना बेटा? You can say immunization program में BCG is an immune. Yes, guys, vaccination. है ना? Bacillus calmette guerin. We say Bacillus calmette guerin कहते हैं उसको. ठीक है, अरे अरे, इट इज फॉर ट्यूबरक्लोसिस. पोलियो वैक्सीन आपने सुना होगा, इट इज अगेंस्ट पोलियो, है ना. इट ऑल्सो सॉक्स वैक्सीन. वैक्सीनेशन अगेंस्ट चिकन पॉक्स के वैक्सीनेशन होती है. अगेंस्ट हेपेटाइटिस, है ना, लिवर की डिजीज होती है हेपेटाइटिस. देन देयर इज डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस एंड टेटनेस. ठीक है, yes guys, produces also called as whooping cough. Then we have immunization against measles, viral disease, but measles also. Very good. अब आप कुछ भी लिख सकते हो. आपके यहाँ पे tuberculosis हो सकता है, hepatitis ज़्यादा हो सकता है, chicken pox हो सकता है, tetanus, malaria भी हो सकता है, है ना. अगर आपके एरिया में अच्छा खाना पानी नहीं है तो cholera भी हो सकता है. ठीक है, तो ऑल दीज आर डिजीजेज विच कैन बी प्रेजेंट इन योर एरिया. आप अपने आप से लिख सकते हो. डेंगू भी फैल सकता है, क्योंकि डेंगू जनरली अर्बन एरियाज में डेंगू बहुत ज्यादा फैलता है, क्योंकि वहां पे पानी इकट्ठा हो जाता है और वहां पे इसका इस मस्कीटोज की ब्रीडिंग एंड दे कॉज डेंगू. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? दीज आर द डिजीजेस व्हिच कैन बी प्रेजेंट एंड व्हिच कैन हैपन, यस गाइस, इन द एरिया. यू कैन, दिस इज वेरी सब्जेक्टिव. अब एक क्वेश्चन एक और आता है, हाउ विल यू प्रिवेंट इट, हाउ कैन यू प्रिवेंट इट.
You can prevent it by getting vaccinated, keeping the area clean, है ना, providing clean source of water, है ना, not eating food exposed to flies or mosquitoes, है ना. Then yes guys, these are the basic proper sanitation facility, मतलब पॉटी करने के लिए प्रॉपर जगह होनी चाहिए. तो ऑल दीज थिंग्स हेल्प यू टू प्रिवेंट डिजीज. दैट्स वाई गवर्नमेंट क्या कह रही है, स्वच्छ भारत अभियान क्यों चला रही है, क्योंकि बेटा अगर आपकी यू नो इफ यू हैव अ गुड प्लेस टू पॉटी देन द डिजीज स्प्रेड विल बी लेस. ओके, वेरी गुड. सो दैट गाइज, तो एज आई टोल्ड यू, यू कैन यूज द कोड AR प्रो टू गेट एक्सेस टू वेरियस कोर्सेज ऑफ वेदांतु विच आर पेड कोर्सेज एंड दे आर हाई बेनिफिट्स गाइज. ट्रस्ट मी, हमारे स्टूडेंट्स का मिनिमम 10% और मैक्सिमम आई हैव सीन इंप्रूवमेंट ऑफ 30-40% इन योर स्कूल्स, इन योर स्कोर्स. ठीक है, तो यू कैन डेफिनेटली ऑफर ऑल ऑफ दीज. यस गाइज, ऑल्सो यू कैन राइट टू मी एट amrit.rajvedantu.com एंड गाइज यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम ऑल्सो. माई आई डी इज amrit_RJ. ऑल द टीचर्स ऑफ वेदांतु आर ऑन इंस्टाग्राम. यू कैन लाइक द वीडियो, शेयर द वीडियो एंड सब्सक्राइब टू द वेदांतु 9th एंड 10th. यू आर गोना बी गोइंग टू क्लास 10th. देयर हैव बीन न्यू कोर्सेज विच आर स्टार्टिंग फॉर क्लास 10th गाइस, सो डू गो एंड चेक इट अप ऑन द ऐप एंड सी यू देयर. कीप स्माइलिंग, बाय बाय, हैव अ ग्रेट डे.